Welcome to MDC Learning, students. As you know, we are learning financial accounting and the topic is investment accounting. This would be my last problem on investment in which you are receiving fixed rate of interest or fixed rate of dividend. In next lecture, we'll be learning about the fluctuating dividend and all. Chalo, as always I say, read the problem, understand the problem, take the keywords and start solving the problem. On 1st March 2013, purchase, SG purchase. Now see, this time it is what? You are purchasing it for the first time. Can you see it? You are not having this investment, you are purchasing it. For rupees 6,000, see, they are giving directly rupees 6,000 at 98 rupees gum interest. Okay, students, see 6,000 on 31st March 2013, HD sold 1/3 of his holding at 98.90.5x interest. On 38th November, again he sold another 2,000 of nominal value at 97.34 means 0.75. Interest is payable on 31st March and 30th September. You are required to prepare investment account, bringing down the balance on 31st December. Now see, this time they are saying your year ending is 31st December. Okay, students. So now we'll start it. I think everybody knows it. This problem I took it for the solving because here see the figure has come as 98.5 and 97.34. So whenever something like that figure comes, you will be able to solve it. You cannot say that अरे मैं सकीना मिसने तो सिखाया ही नहीं, हम लोगों को आता ही नहीं है. ज्यादा फर्क नहीं है बेटा. 98.90.5 का मतलब है half, मतलब 0.5, half मतलब एक, एक का आधा, यानी कि एक का आधा कितना हो गया 0.1, का आधा हो गया half. Half ka hua 0.5. So this will become, ye aapka kya ho jayega? This will become aapka 98.5. 3/4 matlab ek mein se 3/3 le lena hai. So 3/4 matlab 0.75. So it will be 97.75. Okay, students, only this is a different. For that I'm doing this problem. After that, I am going to give you the homework. At least 10 problems. I have solved 10 problems. I will be giving you for the homework because only the practice is going to help you. I solving the 20 problems is not going to help you. You solving the 5 problem will be better than I solving the 50 problems. So, next, after that, you will be getting an homework, and that homework would be done in the separate notebook and it has to be submitted on the first day of their college. Chalo, let's start. On 1st March 2013, purchase 6,000 10% debentures at gum price 98. Chalo, purchase matlab, humne purchase kiya, kaun si tarikh ko? 1st March, do hi likha jata hai. Yahan pe aayega 2. Bank account, yes, working note number 1 आएगा क्योंकि purchase किया है. See, NAV value आपको directly दिया है, कितना दिया है 6,000. Interest और capital हम find out करेंगे. चलो, first we'll go to working note number 1. या पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा भाई interest वो कब कब दे रहा है, वो भी तो important है. See, interest is received on 31st March and 30th September. So, आपने 1st March को खरीदा है. 1st March को खरीदा है, यानि कि आपको interest 31st March को दिया, तो आपको सबसे पहले interest, इसके March से पहले कौन सा महीना है? September. March से पहले कौन सा है? Exact पहले वाला नहीं. आपको interest उसके पहले कब मिला? आपको मिला September में. ओके, चलो, आपको इंटरेस्ट कब मिला है? सितंबर में. वर्किंग नोट नंबर 1. नाउ अगेन एज यूजुअल आई डू इट, आई विल कॉपी इट, आई विल कॉपी द होल सेंटेंस ओनली.
कंट्रोल सी, बिकॉज घड़ी घड़ी आने से तो बेटर है. आई डोंट हैव अ टेक्स्ट बुक इन फ्रंट ऑफ मी, सो आई ऑलवेज डू दैट. क्या किया है? ऑन 1st मार्च आई हैव परचेज. नाउ परचेज मीन्स आप सबसे पहले क्या लिखोगे? फेस वैल्यू. ओके स्टूडेंट, चलो टेल मी कितना है फेस वैल्यू. आपको डायरेक्टली दिया है फेस वैल्यू कितना है, 6,000. ओके, उसके बाद आप लिखोगे परचेज प्राइस. कम ऑन टेल मी परचेज प्राइस. सी इन्वेस्ट डिबेंचर्स आर ऑलवेज ऑफ 100 रुपीज, सो आप 6,000 को 100 से डिवाइड करोगे तो 60 आएगा, इनटू आपको प्राइस बोला है 98 रुपीज. चलो मल्टीप्लाई करो, कैलकुलेटर लो, क्या आएगा? 60 into 98, टेल मी कितना आ रहा है? 5880, करेक्ट. सो यहाँ पे आएगा, फाइव 880. उसके बाद तीसरा, आई थिंक ऑल हैव बिकम वेरी एक्सपर्ट नाउ, इंटरेस्ट. अब इंटरेस्ट कौन कौन से महीने का है? देखो आपको लास्ट कब मिला था, 30 कौन सा है वो भी देखना होता है. हम लोग को 1 सितंबर मिला था या 30, तो सितंबर का आपको मिल चुका है, तो आपका पेंडिंग है अक्टूबर. अरे क्या लिखा मैंने? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी. और 1 मार्च को तो आपने खरीदा है. देखो 1 मार्च को आपने खरीदा है, सो आपका इंटरेस्ट कितना ड्यू होता है? जस्ट टेल मी कितने महीने का ड्यू हो रहा है इंटरेस्ट आपका? इट इज फॉर 1, 2, 3, 4 and 5 months. इंटरेस्ट इज ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन, यस बोलो बच्चों, इंटरेस्ट हमेशा किस पे कैलकुलेट होता है? इट इज ऑलवेज कैलकुलेट ऑन फेस वैल्यू. तो फेस वैल्यू इज 6,000 इंटू परसेंटेज कितना बोला इस बार? इंटू 10%. इट इज अ 10% डिवेंचर डिवाइड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय कितना महीना है? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब. तो 1, 2, 3, 4 and 5, सो 5 by 12. चलो बोलो मुझे. अब ये आपको पता है गम इंटरेस्ट है, गम मतलब वो ब्रैकेट में आएगा, हम उसको माइनस करेंगे. चलो कितना आ रहा है? 6,000 into 10% आपका आ रहा है 600 रुपीज. सो 600 divide by 12 मल्टीप्लाई बाय 5, दैट कम्स टू 250. एम आई करेक्ट? सो इंटरेस्ट आएगा 250. अगेन द ब्रैकेट गेट क्लोज. सो नाउ दिस इज अ कैपिटल प्राइस विच इस पे आपको पड़ा है. सी बच्चों, मैंने ये मुझे अभी है ना, एक्चुअली आगे के वीडियो सब मैंने पहले से ही कर लिए थे. अभी बच्चे पूछते, सी गम इसमें ये है कि ये जो इंटरेस्ट है ये आपको मिलने वाला है. यहाँ पे हम दे रहे वो अलग बात है. एक्चुअल रियलिटी में क्या होता है कि इंटरेस्ट मेरा है तो मैं उतना पैसा काट के ही आपको दूंगी. आर यू गेटिंग इट? सो दिस विल बी योर कैपिटल प्राइस, जो हम कैपिटल में लिखेंगे. सो वो जो है देना है लेना है बेटा, वो सब अलग अलग तरीके से होता है रियलिटी के अंदर. सो ये 5880 माइनस आपको ये इन्वेस्टमेंट इतने का पड़ा. सी अभी क्या हुआ, सामने वाले ने गम के साथ भेजा तो वो आपके पास मांगने आने वाला नहीं है, तो ये डायरेक्टली आपको मिल जाएगा. तो आपको वो मिल रहा है इसलिए आपका वैल्यू इन्वेस्टमेंट का कम हो जा रहा है. सो इट इज कमिंग टू 5630. कितना आ रहा है आपका? 5630. सो इतने में आपको ये इन्वेस्टमेंट बढ़ा. सी भले आपने 5880 दिया है खरीदने के लिए, आपने 5880 दिया, बराबर है कि नहीं? बट 250 रुपये इंटरेस्ट आपको मिल जाएगा. अगेन आपको, बहुत से बच्चों ने मुझे ये डाउट पूछा था कि मिस ये आप यहाँ पे निकाल रहे हैं फिर. सी यहाँ पे हम सिर्फ कैलकुलेशन कर रहे हैं, वी आर नॉट रिमूविंग इट. ये हम बोल रहे हैं कि भाई इतना ड्यू हो गया है, मिलेगा कब आपको? ये 2 तारीख को ही मिलेगा, 31 मार्च और 30 सितंबर को ही आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है. ये तो हम सिर्फ कैलकुलेशन कर रहे हैं. सी जब आता है तो हम बाई बैंक लिखते हैं, यहाँ पे आ नहीं रहा है, हम सिर्फ कर रहे हैं. चलो फेस वैल्यू में 6,000 जाएगा, 250 इंटरेस्ट में जाएगा 5,
630 हमारा यहाँ जाएगा। ओके चलो यहाँ गया, इंटरेस्ट आ गया 250 और यह आया कितना आया 5630। आया समझ में बच्चों? सी ये हमने सिर्फ कैलकुलेट किया, इंटरेस्ट आता है तो हम क्रेडिट में लिखते हैं, फिर देखो जब हम यहाँ इंटरेस्ट लिखते हैं ये माइनस करते तो आपको नेट पैसा मिला होता है। आर यू गेटिंग इट? इसलिए देखो हमने यहाँ से माइनस किया है, ये सिर्फ लॉजिकली थिंग है, थोड़ा बहुत आपको ये समझना है। ओके स्टूडेंट्स, ये पेपर्स में लिखा जाता है, एक्चुअली के अंदर जब होता है, जैसे कि आप लोग का होता है, हम लोग बोलते हैं ना कि आपका फीस ड्यू हो गया है, वी आस्क यू के भाई फीस ड्यू हो गया, तो हमारे बुक्स में बताया कि यू नो फीस रिसीवेबल, पर बच्चों ने दिया नहीं अभी तक, वो आउटस्टैंडिंग है, जब आप दोगे तब हम पैसा लिखते हैं ना, लेकिन तब तक हम आउटस्टैंडिंग फीस रिसीवेबल करके बैलेंस शीट में बताने वाले हैं कि नहीं। 31 अगस्त, 31 अगस्त से पहले 31 मार्च आएगा। अब देखो 31 मार्च में आपको पैसे एक्चुअली आपके अकाउंट में आएंगे। आर यू गेटिंग इट? सो यहाँ पे आएगा 31 मार्च, और आई थिंक ऑलमोस्ट सभी प्रॉब्लम में मैंने पता नहीं कैसे बाय की जगह मैंने ये टू लिखा है, आई डोंट रिमेम्बर कैसे हो गया पता नहीं, लेकिन ये आपको लॉजिकली आपको पता है कि यहाँ पे बाय ही आता है। ओके स्टूडेंट्स, चलो वर्किंग नोट नंबर टू, चलो वर्किंग नोट नंबर टू करेंगे। अब हम लोग इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, सो वर्किंग नोट नंबर टू क्या आएगा, कैलक्यूलेशन ऑफ इंटरेस्ट। ये कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट कब हो रहा है? 31 मार्च। चलो अब बताइए मुझे आपका इंटरेस्ट कितने महीने का मिलने वाला है, यू विल बी गेटिंग इंटरेस्ट फॉर हाउ मेनी मंथ्स? देखो लास्ट आपको कब मिला था, सितंबर में। देखो यहाँ पे आपको बोला है आपने कब खरीदा, कहाँ पे खरीदा, कितने में खरीदा, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट। दिस इम्पोर्टेंट जिस दिन इंटरेस्ट मिलने वाला है वो इन्वेस्टमेंट किसके पास है। सी शेयर होल्डर्स का बुक्स लिखा जाता है, एसपी में आपको सिखाया गया है, सो जिस बंदे का नाम होगा उसको इंटरेस्ट दिया जाएगा, वो भले 2 दिन पहले उसने खरीदा होगा, लेकिन जिस बंदे का नाम बुक्स में होगा उसी को ही मिलेगा। हमेशा ये याद रखिएगा, हमेशा ये बात याद रखिएगा कि जिसका नाम होता है ना उसी को इंटरेस्ट मिलता है। सी आपको सितंबर में ही लास्ट मिला था, एम आई करेक्ट? तो सितंबर हो गया, अक्टूबर, जनवरी, फरवरी और एक और महीना आएगा, बिकॉज ये आपका हाफ ईयरली है, तो आपको मार्च का भी मिलेगा, बिकॉज इंटरेस्ट यूर गेटिंग ऑन 31 मार्च। ओके कितने का इन्वेस्टमेंट है आपके पास? 6,000 का इन्वेस्टमेंट है, इंटू 10% इंटू 6 / 12, दैट विल बी योर इंटरेस्ट। चलो कैलकुलेट करो, हमेशा याद रखना होता क्या है, आपने कब खरीदा, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट, इसलिए हम एक्स और गम करते हैं। पता है तुम्हें? ये हो गया 6,000, आई थिंक 600 का आधा हम लोग सीधा करेंगे तो 300 आ जाएगा ना बच्चों, सो आप लोग इतना तो कैलकुलेशन अभी सीख गए हो। चलो अभी अब यहाँ पे आपको मिल रहा है तो यहाँ पे आप बाय बैंक लिख के 300 करोगे, समझा? यहाँ पे बाय ही आता है, आगे मेरे प्रॉब्लम्स में गलती हो गई है, सॉरी फॉर दैट टाइपिंग एरर। चलो फिर आगे चलते हैं, ये हो गया। अब उसके बाद क्या हो रहा है, 1 अगस्त, ऑन 31 अगस्त, देखो आप ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कब खरीदते हो। अब 31 अगस्त एक्स इंटरेस्ट वो हम कॉपी कर लें, चलो कंट्रोल सी, उसके बाद हम जाएंगे, दिस विल बी अवर वर्किंग नोट नंबर 3 ऑन 31 अगस्त एक्स छोटा कर देते ताकि वो एक ही लाइन में एडजस्ट हो जाए। ओके देखो ऑन 31 अगस्त 2013 एसडी सोल 1/3 ऑफ हिज होल्डिंग एट 98.5 फॉर एक्स इंटरेस्ट। ओके नाउ सोल्ड, अब क्या कर रहे हैं वो नहीं आपको पता है, सबसे पहले आप क्या करते हैं, यू राइट द फेस वैल्यू, आप लिखते हो फेस वैल्यू।
चलो कितना बेचा, वन थर्ड, वन थर्ड मतलब कैसे आएगा, सिक्स, यस 6000 इनटू 1 डिवाइड बाय 3 दैट विल बिकम 1/3. सो व्हाट विल बी द 1/3, सो डिवाइड करोगे तो आपको आएगा 2000. अब 2000 को डिवाइड करोगे 100 से तो आपको मिलेगा नंबर ऑफ यूनिट, सो नंबर ऑफ यूनिट इज हाउ मच, 20. ओके स्टूडेंट, सो दिस विल कम टू हाउ मच, 2000. चलो सेल प्राइस है ना, सेल प्राइस कितना आएगा, आपने कितना यूनिट्स बेचा, 20. आपका प्राइस कितना बोला है, 98. सी हाफ मतलब 0.5, 98.5. चलो टेल मी क्या आ रहा है, 98.5 इंटू 20, यस क्या आया है, 98.5 इंटू 20 कितना आ रहा है, 1970. कितना आया, 1970. नाउ दिस इज इंटरेस्ट, हमेशा इंटरेस्ट का कैलकुलेशन तो करना ही है. चलो इंटरेस्ट, अब आपको इंटरेस्ट कब मिला था, लास्ट इंटरेस्ट आपको कब मिला था, देखो हमने यहाँ पे किया है मार्च में मिला था, 31 मार्च. सो अप्रैल से पेंडिंग है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त भी आएगा इस बार. अगस्त क्यों आएगा बच्चों, व्हाई अगस्त विल कम, बिकॉज इट इज ऑन 31st August, इट इज व्हेन ऑन 31st August, 31st August मतलब फुल महीने का इंटरेस्ट आएगा. ओके देखो, 1, 2, 3, 4, 5, इट इज हाउ मेनी मंथ्स इंटरेस्ट, 5 months इंटरेस्ट. सो इंटरेस्ट इज ऑलवेज कैलकुलेट ऑन द फेस प्राइस इंटू इंटू 10% इंटू 5/12, सो दैट विल बी योर इंटरेस्ट. चलो कैलकुलेट करो कितना रहा. सी अगेन आई एम टेलिंग यू, 31st मार्च आपको लास्ट मिला था, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सो इट इज कमिंग टू 5 months. सो इट इज 2000 इंटू 10% कितना आ रहा है, 200 rupees. सो इट इज 200 डिवाइड बाय 12 मल्टीप्लाई बाय 5. सी इंटरेस्ट कितना आ रहा है, 83.333. अब पता है ना आपको, ये लेंगे नहीं हम, ये 5 के ऊपर होता तो हम इसको 4 करते थे, लेकिन ये 5 के नीचे तो हम इंटरेस्ट कितना लेंगे, 83 rupees विल टेक इंटरेस्ट. ओके नाउ एक्स इंटरेस्ट है, इसलिए आगे कुछ करने की जरूरत ही नहीं. एक्स इंटरेस्ट में क्या होता है, द सेल प्राइस इज ऑल द एक्चुअल सेल प्राइस. नाउ इट इज सेल, व्हाट इट इज सेल, तो सेल होगा तो आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्या आता है, कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट ऑन लॉस ऑन सेल, कैलकुलेशन ऑफ कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस ऑन सेल. ओके चलो उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले निकालते हैं कॉस्ट प्राइस. आपको मैंने बोला है कॉस्ट प्राइस कैसे निकलता है, हम व्हाट आपके पास जो भी डेबिट में होगा उसको क्रेडिट से माइनस करेंगे. तो देखो हमारे पास क्रेडिट में कुछ भी नहीं है, सिर्फ डेबिट में ही है, 5630 और 6000, तो हम वही लेने वाले हैं. सो 5630 डिवाइड बाय 6000 मल्टीप्लाई बाय 100 यू विल गेट कॉस्ट प्राइस पर यूनिट. सो इट इज 5630 डिवाइड बाय 6000 मल्टीप्लाई बाय 100. सो द कॉस्ट प्राइस इज कमिंग टू 98 पॉइंट. नाउ सी स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों को ना बहुत से बच्चों ने ये भी डाउट फिर से पूछा है. सो इट इज सी 98.3333, ऐसे 4 या 5 बार ले लो तो आपका एक्यूरेट अमाउंट आएगा. ओके स्टूडेंट्स, देखो 93.833. ओके ये सब बातों का ध्यान दे दो. डिवाइड बाय 100 हमारा फिगर आया था 93.8333, यही था ना. देखो 98.833, हमेशा ये बात का ध्यान रखना, एटलीस्ट 5 फिगर लेना.
तो आपको बराबर पता चलेगा. सो नाउ कॉस्ट प्राइस इज इक्वल टू 93.8333 मल्टीप्लाई बाय, आपने 20 यूनिट्स बेचा है. सो मल्टीप्लाई बाय, देखो यहाँ पे मैंने बचा के मेरे कैलसी में था तो मैंने वो पूरा के पूरा ही रहने दिया. सो आई गेट द परफेक्ट फिगर. सो कितना आ रहा है देखो, अभी आपका 1876.6 है तो हम इसको 7 करेंगे. सो आप क्या फिगर लोगे, 1877. क्या लोगे आप फिगर, 1877. क्या लोगे आप, 1877. आर यू गेटिंग इट बच्चों? ये देखो 1876.6 इसलिए हमने उसको 1877 ले लिया. चलो सेल्स प्राइस क्या था, क्या है आपका सेल्स प्राइस, देखो क्या है, 1970. आपका सेल प्राइस इज 19, देखो सेल प्राइस 1970 है, 1888 है, तो आपको क्या होगा प्रॉफिट. सेल प्राइस ज्यादा है ना, बेचने का प्राइस 1970 है, और कॉस्ट आप वो पढ़ा था कितने में, 187 से. सो आपको हो रहा है प्रॉफिट. सो प्रॉफिट इज इक्वल टू 1970 माइनस 1877, दैट इज इक्वल टू 1970 माइनस 1877. सो आपका प्रॉफिट कितना आ रहा है, 93 रुपीज. कितना आ रहा है आपका प्रॉफिट, 93 रुपीज. ओके स्टूडेंट्स, सो योर प्रॉफिट इज कमिंग टू 93 रुपीज. आया समझ में? चलो अभी हमें एंट्रीज करनी है. एंट्रीज करते समय देखो, हम फेस वैल्यू 2000 लेंगे, 83 रुपीज इंटरेस्ट लेंगे, सेल प्राइस 1970 लेंगे, और प्रॉफिट लेंगे 93 रुपीज. चलो तो यहाँ पे आएगा कौन सी तारीख को आपने बेचा है, यू हैव सोल्ड ऑन 31 अगस्त. क्या आएगा इधर, बाय बैंक अकाउंट वर्किंग नोट नंबर 3. कितने का यूनिट बेचा आपने, फेस वैल्यू 2000, इंटरेस्ट कैलकुलेट किया आपने 83 रुपीज. एम आई करे, और ये 1970 आपको कॉस्ट प्राइस मिला. और यहाँ पे भी आएगा फर्स्ट, आपको मैंने बोला था याद है कि प्रॉफिट ऑलवेज कम ऑन द डेबिट साइड एंड लॉस कम्स ऑन द क्रेडिट साइड. सो टू प्रॉफिट एंड लॉस लॉस अकाउंट, दैट इज वर्किंग नोट नंबर 4. चलो कितना आया हमें लॉस, प्रॉफिट कितना आया हमारे को, यस 93 रुपीज. चलो विल चेक इट वंस. ये एक्चुअली इधर से इधर करने में हो रहा है, मैं टाइपिंग एरर. सी 2000, 1970 और 1893 और 83 और 93. सो देखो 2000, 83, 1970, 93 हो गया. चलो अब उसके बाद क्या हुआ है, विल गो अहेड. ऑन 30 नवंबर, नाउ 30 नवंबर से पहले 30 सितंबर आएगा ना, सितंबर अक्टूबर फिर नवंबर आता है करे, तो फिर सितंबर आएगा तो आपको सितंबर में फिर इंटरेस्ट मिलेगा. अगेन आई रिपीट स्टूडेंट, इंटरेस्ट आपको उतने हुए ही मिलेगा जितना यूनिट आपके पास होगा. अब 30 सितंबर पे आपके पास कितना यूनिट बचा है, देखो 600, 6000 था इधर, 2000 आपने बेच दिया, आपके पास बचा कितना, 4000. तो आपको इंटरेस्ट 4000 पे ही मिलेगा. समझ में आया बच्चों? सो चलो वर्किंग नोट नंबर 5 क्या आएगा, कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट. कौन से कब कर रहे हैं आप, अब आ रहा है 30 सितंबर. ओके स्टूडेंट, नाउ कितना है आपको मैंने बताया, हमारे पास 4000 बचा, हमारे पास 4000, हम 6000 का हमने खरीदा था उसमें से 2000 बेच दिया तो हमारे पास बचा कितना, 4000 इनटू 10%. नाउ सी इट इज हाफ ईयरली, तो नहीं भी कैलकुलेट किया तो हमें पता है 6 महीने ही आएगा. चलो कितना आ रहा है,
4000 इंटू 10% कितना आ रहा है, 400। 400 का आधा कितना हो गया, 200। सो योर इंटरेस्ट इज कमिंग टू 200। तो चलो हम लोग का इंटरेस्ट कब आया, सितंबर, 30 SE सितंबर, यू नो बाय बैंक अकाउंट। आई डोंट नो आगे सब प्रॉब्लम में कैसे मिस्टेक से मैंने टू लिखा है, बट आई थिंक ऑल द स्टूडेंट्स हैव अंडरस्टूड इट। इनकम है, सॉरी इनकम है, कितना इनकम मिला, 200 रुपीज इनकम है। ओके स्टूडेंट्स, 200 रुपीज यू गॉट एज एन इनकम। चलो आगे चले, अब हो रहा है 38 नवंबर, 30 नवंबर सोल्ड एट अ नॉम 2,000 रुपीज नॉमिनल वैल्यू होल्डिंग। हम लोग एक्चुअली आधा आधा करके ले जाते हैं, डिलीट करना, चलो कंट्रोल सी अपन कंट्रोल वी। वर्किंग नोट नंबर 6, चलेगा चल। ऑन 30 नवंबर सोल्ड अनदर 2000। सी इस बार आपको डायरेक्टली फेस वैल्यू दिया है, फेस वैल्यू कितने का आपने बेचा, 2000। 2000 आपको कैसे आता है, आपको बताया ना बच्चों कैसे आएगा, 220 into 100, that comes to 2000, correct? Now, sale price बेचा है ना, sold, yeah, sale price। चलो बोलो sale price कैसे है, 20 into, now 97, 3/4 मतलब 0.75, आपको पता है ना 0.75, 3/4 मतलब 75, आधा मतलब वो, और 1/4 मतलब 1/4, 1/4 is 25। सो चलो वील डू इट, 20 into 97.75 कितना हो रहा है स्टूडेंट्स, 1955 कितना आ रहा है, 1955। ओके चलो 1955। नाउ दिस टाइम इट इज गम इंटरेस्ट, है याद रखना बच्चों, इट इज गम इंटरेस्ट। नाउ इंटरेस्ट, अब इंटरेस्ट देखो लास्ट आपको कब मिला था, 30 सितंबर, सो आपका अक्टूबर पेंडिंग है और नवंबर भी आएगा, क्योंकि देखो और नवंबर के लास्ट डे पे आपने बेचा है, सो आपका नवंबर आएगा। इंटरेस्ट इज ऑलवेज कैलकुलेट ऑन फेस वैल्यू, सो 2000 into 10% into कितना महीना है, देखो 2 महीना है, दिख रहा है ना आपको 2 महीना है, डिवाइड बाय 12। अब आपको पता है गम है, गम है तो आपको क्या होगा, माइनस होगा, इट इज ऑलवेज गम मतलब आपको माइनस कर देना है, ये लॉजिक आपको अभी बाय हार्ट हो गया होगा। इनटू 10% 200 आ रहा है आपका, सो 200 डिवाइड बाय 12 मल्टीप्लाई बाय 2, दैट कम्स टू 33.333, तो हम कितना लेंगे, 33 ले लेंगे, एम आई करेक्ट। चलो माइनस करने के बाद फिगर क्या आ रही है, सो नाउ दिस विल बी द सेल प्राइस विच विल बी राइटिंग इन द कैपिटल। आपको मैंने बताया व्हेनेवर देयर इज अ गम इंटरेस्ट मतलब दिस प्राइस हैज नो वैल्यू, यू आर नॉट गोइंग टू राइट दिस एट ऑल इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स। ओके चलो कितना आ रहा है आपका सेल प्राइस, माइनस करो, यस 1955 माइनस 33, सो दैट इज कमिंग टू 1922।
टू टू कितना आया, 1922, सो यहाँ आ गया 1922. सेल, सेल मतलब हमारा एक, व्हेनेवर देयर इज अ सेल वन मोर एडजस्टमेंट ऑलवेज कम, दैट इज कैलकुलेशन ऑफ कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस ऑन सेल. व्हेनेवर यू सी, कभी भी आप इन्वेस्टमेंट बेचोगे तो ये हमेशा आता है कॉस्ट प्राइस. सी एसेट भी बेचते थे तो हम लोग निकालते थे, याद है डेप्रिसिएशन के टाइम पे भी. कॉस्ट प्राइस इज इक्वल टू, नाउ सी कॉस्ट प्राइस मैंने आपको हर बार एक ही बात समझाई है, आपके डेबिट में जो होगा वो ऐड होके क्रेडिट का माइनस होगा. सो देखो आपके अभी डेबिट में कितना है, 5630 प्लस 93, एम आई करेक्ट? सो आपके डेबिट में है कितना, 5723, उसमें से माइनस 1970. सो आपके पास टोटल है 3753. क्या है आपके पास टोटल, 3753, दैट इज योर टोटल. ओके, और यहाँ पे देखो 6000 में से 2000 गया तो 4000, तो 3753 और डिवाइड बाय 4000. सो ये आपका आएगा 3753 डिवाइड बाय 4000 मल्टीप्लाई बाय 100. सो व्हाट इज योर कॉस्ट प्राइस, लेट्स सी, 3753 डिवाइड बाय 4000 मल्टीप्लाई बाय 100, सो दैट इज कमिंग टू 93.25. नहीं, यस, सो व्हाट इज द फिगर स्टूडेंट, दैट इज 93.825, सॉरी इट इज योर 93.825 इज योर फिगर, करेक्ट? How you got it, once again if you want I'll tell you, it is 3753 divided by 4000 multiplied by 100, so you're getting 93.825. okay, now tell me how many units of cost price, so cost price is equal to 93.825 multiplied by 20, how much you're getting, multiply by 20, you are getting a cost price of 1877. See, this is 5, that means 7. Okay, so 1877 is your cost price. Your sell price देखो ये important है, पता है ना आपको, मैंने बोला है तो आपका sell price is 1922. See, sell price is 1922. Okay, 1922 is your sales price, and so your sale price is 1922, your cost price is 1, again you are having a profit, so your profit, chalo bachcho profit kaise kitna ho raha hai aapka, profit is equal to 1922 minus 1877, so it is equal to, चलो 1922 माइनस 1877, सो यू आर गेटिंग अ प्रॉफिट ऑफ 45 रुपीज, यू आर गेटिंग अ प्रॉफिट ऑफ 45 रुपीज प्रॉफिट यू आर गेटिंग. ओके, चलो नाउ विल डू द एंट्री. नाउ सी, एंट्री करते समय 2000 विल गो इन फेस वैल्यू, 33 रुपीज विल गो इन इंटरेस्ट, एंड 1922 विल गो इन द सेल प्राइस, एंड दिस विल गो एज अ प्रॉफिट. चलो विल राइट यर, कौन सी तारीख को आपने बेचा है, आपने बेचा है 30th नवंबर, एक ही वर्ड आ रहा है, विल राइट इट बाय बैंक अकाउंट वर्किंग नोट नंबर 5. आपने अगेन 2000 यूनिट बेचा है, आपको इंटरेस्ट आ रहा है 33 रुपीज, आपने बेचा है 1922. ओके, अब यहाँ पे आपको आएगा 31st नवंबर, आप लिखोगे टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, अगेन आपको प्रॉफिट हुआ है ना स्टूडेंट्स, प्रॉफिट होता है तो यह आता है,
इट इज वर्किंग आउट नंबर 6. कितना आ रहा है आपको प्रॉफिट? आपको प्रॉफिट आ रहा है 45 रुपीज. ओके, वर्किंग नोट नंबर 6 है ना, बराबर ना? नहीं, 7 है. तो मैंने कौन सा वर्किंग नोट नंबर नहीं लिखा? 1. ओके, ये 5 है, ये 5 है, ये 6 है और ये 7 है. ये सब चलता है बेटा, बिकॉज आई हैव मेनी डिफरेंट पेजेस. इसके लिए हो गया. नाउ एवरीथिंग इज ओवर इन द प्रॉब्लम. और क्या बचा है प्रॉब्लम में देख लेते हैं. कुछ नहीं, हो गया सब कुछ. फिर 30 सितंबर को बोला, और फिर ये बोला यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर इन्वेस्टमेंट अकाउंट एंड ब्रिंगिंग डाउन. 31 दिसंबर इज योर एंडिंग. नाउ विल कम टू द 31 दिसंबर. नाउ सितंबर फिर आया यहाँ पे, देखो 31 दिसंबर आप लिखोगे टू बैलेंस कैरेड डाउन, आपको ले जाना है. नाउ सी, आपके पास बचा कितना? 6,000 आपके पास था, उसमें से 4,000 आपने बेच दिया. ओके, तो आपके बचे. नाउ सी, यहाँ पे आपको क्लोजिंग फिगर कुछ भी नहीं दिया है कि व्हाट इज योर क्लोजिंग बैलेंस. सो वी विल राइट व्हाट एवर इज द डिफरेंस वी विल बी राइटिंग इन द क्लोजिंग बैलेंस ईयर. चलो बताओ क्या है आपका अब. ओके, एक मिनट, यहाँ पे आ गया 6,000. यहाँ पे देखते हैं कितना आ रहा है. 5,630 प्लस 93 प्लस 45 माइनस 1,970 माइनस 1,922. एम आई करेक्ट? तो आपका बैलेंस आ रहा है 1,876. 1,876 इज योर बैलेंस. सो योर बैलेंस इज 1,876. ओके, अगेन विल डू द टोटलिंग. 5,630 प्लस 93 प्लस 45 आपका टोटल आया 5,768. 5,768 यहाँ पे भी आएगा. 5,768 चलो टैली करते आ रहा है क्या. 1,970 प्लस 1,922 प्लस 1,876 5,768. ओके, नाउ स्टूडेंट देखो, आपको लास्ट इंटरेस्ट कब मिला था? सितंबर. सो अक्टूबर नवंबर दिसंबर, 3 महीने का इंटरेस्ट पेंडिंग है. सो वी विल डू द कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट फॉर 3 मंथ्स. नाउ 3 मंथ्स का इंटरेस्ट इसी पे आएगा 2,000. यू कैन डायरेक्टली डू इट. नो, आप लोग वर्किंग नोट खुद बना लेना. इंटू 10% कितना आ रहा है? 200. सो 200 डिवाइड बाय 12 मल्टीप्लाई बाय 3. सो आपका इंटरेस्ट कितना आ रहा है? देखो 50 रुपीज. सो यू आर गेटिंग अ आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट 50 रुपीज. चलो अब इसका भी टोटलिंग करो. 300 प्लस 83 प्लस 200 प्लस 33 प्लस 50. 383 233 प्लस 50 कितना है आपका इंटरेस्ट? 666. सो दिस इज 666. यहाँ पे आ रहा है 6,000. यहाँ पे भी आ रहा है 666. चलो माइनस करके फिगर बताओ कितना आ रहा है. एक ही है, माइनस 250. सो 416 इज द ट्रांसफर टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. सो 31 दिसंबर टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. ओके स्टूडेंट, दिस इज अ बैलेंस शीट. आया समझ में? सो दिस इज द लास्ट प्रॉब्लम विच आई हैव डन इन फॉर इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग वेर यू आर हैविंग अ दिस. सो स्टूडेंट ओनली, अगेन आई विल से वन थिंग ओनली, कि प्रैक्टिस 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 मेक मैन परफेक्ट. रिमेंबर इट, हमेशा ये बात याद रखना. जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आप लोगों के लिए अच्छा होगा. ओके, सो जितना भी मैं ये कंप्लीट होने के बाद आई विल बी गिविंग एटलीस्ट 10 प्रॉब्लम ऑल्सो एज एन होमवर्क. सो आई वॉन्ट दैट टू बी कम्प्लीट इन द होमवर्क नोटबुक. चलो थैंक यू. नेक्स्ट वीडियो आई विल बी कमिंग अप विद द इन्वेस्टमेंट विच इज हैविंग अ फ्लक्चुएटिंग रेट ऑफ